दोस्तों, आज मैं जो सर्दी लग करके यानी ठंड लग करके जो जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, इन्फ्लुएंजा टाइप का हो जाता है और दोस्तों बात रोग हो जाता है, उसके लिए मैं इस वीडियो में आपको होम्योपैथिक्स मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों आइए, मैं डॉक्टर बीपी गुप्ता होम्योटेक अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आजकल के जो मौसम चल रहा है ठंड का, उसमें दोस्तों ठंड लग करके सर्दी हो जाती है, सूखा खांसी हो जाता है। दोस्तों जैसे ठंड लगता है, कपाल में दर्द होने लगता है, नाक के जड़ में दर्द होने लगता है और दोस्तों छींकें आने लगती है। दोस्तों उस छींक में आदमी नाक को छींकता रखता है, लेकिन उसमें से कुछ गिरता नहीं है। इस मौसम के ठंड में जो आजकल के दौर चल रहा है, उसमें दोस्तों एस्टिक्टा पुल्मोनेरिया 30 पावर का हम यूज करेंगे, जो 2-2 बूंद 4 बार लेना है। दोस्तों उसमें ऐसा होता है कि सर्दी जब लगती है, ठंड लगती है, तो छींके चालू हो जाता है, कपाल में दर्द हो जाता है, नाक के जड़ में भी दर्द हो जाता है। दोस्तों नाक कितना हो छिड़केंगे, उसमें से दोस्तों बलगम नहीं निकलता है। धीरे धीरे वह सर्दी और खांसी जब पकता है, यानी बलगम निकलना चालू होता है, तो कपाल और नाक के जड़ में और दर्द बढ़ जाता है। दोस्तों यह खांसी जब सूखी होती है तो रात में ज्यादा बढ़ जाता है और अंदर गर्दन में कबकबाहट चालू हो जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों आदमी सो नहीं पाता है, हमेशा खांसता रहता है। इसका मेन लक्षण है दोस्तों रात में खांसी का बढ़ना, नाक का स्राव का बढ़ना, एस्टिक्टा का मेन लक्षण है। दोस्तों एस्टिक्टा आपका बात रोग में काम करता है। दोस्तों बात रोग, गर्दन में बात हो जाता है, गर्दन अकड़ने लगती है। दोस्तों आदमी उससे परेशान हो जाता है, दाहिने अस्कंद में भी दर्द हो जाता है, बाएं जो अस्कंद होता है उसमें भी दर्द होता है। दोस्तों ये दोनों में काम करता है दवाई। दोस्तों हाथ के बाजू में, हाथ के कलाई में दोस्तों दर्द हो जाता है। ये एस्टिक्टा इन रोगों में बहुत बढ़िया काम करता है। दोस्तों एक और बात है कि एस्टिक्टा पुल्मोनेरिया गांठ में भी दर्द अगर हो जाता है, उसमें बहुत बढ़िया काम करता है। दोस्तों गांठ में जब दर्द होता है तो गांठ के अगल बगल सूजन हो जाता है, उसमें लाली आ जाता है दोस्तों, और वहां गर्म हो जाता है। दोस्तों एस्टिक्टा पुल्मोनेरिया जो ठंड लगकर खांसी, सर्दी, इन्फ्लुएंजा हो जाता है, यह इन्फ्लुएंजा में बहुत बढ़िया काम करता है, उसमें फीवर भी आ जाता है। तो दोस्तों ये सारी बीमारी में एस्टिक्टा पुल्मोनेरिया 30 पावर 2-2 बूंद आप 4 बार लेंगे, यह
ठंड लगकर जो सर्दी होती है उसका रामबाण दवा है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट जरूर करें, ताकि इसी तरह का वीडियो फिर मैं बना सकूं जो आप सभी के लिए लाभदायक हो। धन्यवाद। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।